हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज मयूर जाधव। तो गाइस, इन दिस वीडियो में आज आपको बताने जा रहा हूँ कि वाटरफॉल की लॉन्ग एक्सपोजर फोटोग्राफी कैसे करें। तो गाइस, अगर आपने वाटरफॉल्स देखे रहेंगे इंटरनेट पे, नहीं तो वॉलपेपर्स में, तो उसमें जो वाटरफॉल का पानी रहता है वो एकदम सिल्की स्मूथ लगता है। तो वो कोई एडिटिंग नहीं रहता, उसके पीछे कैमरा सेटिंग्स रहती है। तो वो कैमरा सेटिंग्स में आपको आज बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप भी उस तरह के फ़ोटोग्राफ्स ले सकते हैं। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड। हे गाइस, तो आप देख सकते हैं कि मैंने मेरा कैमरा रेडी है और ट्राइपॉड भी रेडी है। तो गाइस, सबसे पहले ऐसे वाटरफॉल का शूट करने के लिए, ऐसे टाइप के वाटरफॉल का शूट करने के लिए आपको ट्राइपॉड की ज़रूरत रहेगी और एक कैमरा की। आप मोबाइल के कैमरा में भी शूट कर सकते हैं। अगर आपके मोबाइल में प्रो कैमरा मोड है तो सेम सेटिंग्स रहती है। तो सेटिंग्स में आपको बताता हूँ। सो दोस्तों, ट्राइपॉड यूज़ करने के पीछे रीज़न ये है कि आपको कैमरा एक जगह से बिल्कुल हिलाना नहीं है। तो अगर आपके पास ट्राइपॉड नहीं है तो आप किसी पत्थर के ऊपर कैमरा रख सकते हैं ताकि वो एकदम स्टिल रहे। तो सबसे पहले आपको आपके कैमरा को मैनुअल मोड पे सेट करना है। और अगर आप मोबाइल यूज़ करते हैं तो उसमें एक प्रो मोड का ऑप्शन रहेगा, तो आप वो ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। बाय द वे, ये ऑप्शन सभी फ़ोन में मौजूद नहीं रहता। तो सबसे पहले चेक कीजिए कि आपके मोबाइल के कैमरा में प्रो मोड का ऑप्शन अवेलेबल है या नहीं। तो उसके बाद गाइज, जैसे मैंने पहले ही बताया कि हर एक कैमरे का अलग अलग यूज़र इंटरफेरेंस होता है। तो आपको सबसे पहले एपर्चर ढूंढना है। अगर आप निकॉन यूज़ करते हैं तो आपको यहाँ एपर्चर का ऑप्शन मिल जाएगा, और अगर आप कैनन यूज़र है तो आपको यहाँ पे एपर्चर का ऑप्शन दिखाई देगा। तो एपर्चर आपको पूरा ऑल द वे 22 पे लेके जाना है। बाद में गाइज आपको आईएसओ सेट करना है। आईएसओ आपको बिल्कुल मिनिमम रखना है, दैट इज़ 100। इसके बाद बारी आती है शटर स्पीड की। तो गाइज, शटर स्पीड आपको रखना है 2 सेकेंड्स का, उससे ज़्यादा आप नहीं रख सकते अगर आपके पास एनडी फिल्टर नहीं है। तो ये एनडी फिल्टर क्या होता है आपको एकदम सिंपल लैंग्वेज में बताता हूँ। तो ये देखिए, ये इमेज कैप्चर करते समय मैंने एनडी फिल्टर नहीं लगाया था और मैंने शटर स्पीड 2 सेकेंड के ऊपर रखा था, 4 सेकेंड्स का। तो आप देख सकते हैं कि इमेज काफ़ी ओवर एक्सपोज हो चुकी है। और तो बेसिकली एनडी फिल्टर एक सनग्लास की तरह काम करता है। तो ध्यान में रखना है दोस्तों कि आपके पास एनडी फिल्टर होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगर आपको बहुत ही स्मूथ वाटरफॉल कैप्चर करना है। और अगर आपके पास एनडी फिल्टर नहीं है तो मेक श्योर कि आप 2 सेकेंड से ज़्यादा शटर स्पीड ना रखें। तो उसके बाद दोस्तों, आपको जैसे कि मैंने पहले बताया, आपको कैमरा एकदम स्टिल रखना है। लेकिन आप जब भी शटर बटन प्रेस करोगे तो आपका कैमरा थोड़ा बहुत हिलने वाला है। तो वो ना हिले तो उसके लिए अगर आपके कैमरा में टच स्क्रीन है तो आप टच स्क्रीन यूज कर सकते हैं फ़ोटो खींचने के लिए। और अगर आपका कैमरा टच स्क्रीन नहीं है तो उसके लिए आपको एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, जिससे कि आप अपना कैमरा मोबाइल फ़ोन से हैंडल कर सकते हैं। तो निकॉन के लिए आता है स्नैपब्रिज, कैनन के लिए कैनन कनेक्ट, और सोनी के लिए आता है इमेजिंग एज। तो आप अपना कैमरा फ़ोन से कनेक्ट कर सकते हैं थ्रू दिस एप्लीकेशंस। तो इन सब एप्लीकेशंस के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसके बाद गाइज, आपको पहले एक सैंपल फ़ोटो निकालना है। अगर आपका फ़ोटो काफ़ी अंडर एक्सपोज है, यानी कि इस तरह, तो आप अपना एपर्चर कम कर सकते हैं 22 से 15 या फिर 10, या फिर आप शटर स्पीड बढ़ा सकते हैं 2 सेकंड से 4 सेकंड या फिर 6 सेकंड। इन दोनों में से कुछ भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा, सिर्फ आपको शटर स्पीड और एपर्चर को चेंज करना है। आईएसओ को आपको 100 का 100 ही रखना है। तो जैसे मैंने पहले बताया कि आपके पास एनडी फिल्टर है तो आप शटर स्पीड 10 सेकेंड, 15 सेकेंड और या फिर 20 सेकेंड को ले जा सकते हैं विदाउट एपर्चर को हाथ लगाए। तो सबसे लास्ट ध्यान में ये रखना है कि अगर फोटो ओवर एक्सपोज है तो एपर्चर सबसे लास्ट स्टॉप पे लेके जाना है 22, और शटर स्पीड 2 सेकेंड से ऊपर नहीं जाने देना है। फिर भी आपका फ़ोटो काफ़ी ओवर एक्सपोज आ रहा है तो आपको एनडी फिल्टर कंपलसरी लगेगा ही लगेगा। या फिर आप थोड़ा सा अंधेरा होने का इंतज़ार कर सकते हैं और थोड़ा सनसेट होने के बाद लाइट अपने आप कम हो जाएगी और आपको एनडी फिल्टर की आवश्यकता बिल्कुल नहीं रहेगी। सो दैट्स इट फॉर टुडे गाइज। होप यू एंजॉय द वीडियो, एंड इफ यू डू देन डू सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड हिट दैट लाइक बटन ऑल्सो। वी विल मीट इन द नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू सो मच।